माय यूट्यूब चैनल MR राजस्थानी चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। चलो वीडियो में आगे बढ़ते हैं। हेलो फ्रेंड, आज हम बात करेंगे सिट्रिन प्लस सिरप के बारे में। जो कि छोटे बच्चों को दी जाती है, एज के अनुसार डिवाइड की जाती है। 2 साल के बच्चों को स्टार्ट होती है, 2 साल के बच्चों को 2 ml और 4 साल के बच्चों को 4 ml, जैसे कि जितने एज होती है उसके अनुसार डिवाइड की जाती है। इसमें पैरासीटामोल, सिट्रिन, सिट्रेजिन, डिहाइड्रोक्लोराइड एंड फेनिफ्राइन हाइड्रोक्लोराइड सस्पेंशन मिला होता है। कोल्ड, कफ, फीवर, सर्दी, जुकाम, खांसी में दी जाती है। डोज की बात करें तो पैरासीटामोल 125 mg, सिट्रेजिन हाइड्रोक्लोराइड 2.5 mg, फेनिफ्राइन हाइड्रोक्लोराइड 2.5 mg में मिला होता है। इसमें ये सिर्फ डॉक्टर की सलाह मिले, खुद से नहीं लें, आपके नॉलेज के लिए वीडियो में बताया गया है। की बात करें तो 75 रुपये में मिल जाएगी। अन्य मेडिकलों पे अलग अलग MRP के हिसाब से मिलती है, अलग अलग ब्रांड नेम से। एंटीकोल सिरप